अमीरजादे ने अपने आईफोन के लिए 18 रुपए की एक रिंगटोन खरीदी है। ये काम तो मैं फ्री में करता हूँ। पर कैसे? अरे सिंपली अपने पीसी में ये 3U टूल्स सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लो। यहाँ अपने आईफोन को पीसी से कनेक्ट करके ट्रस्ट पे टैप कर दो और पासकोड एंटर कर दो। फिर यहाँ 3U टूल्स में रिंगटोन्स में इंपोर्ट कर लो जो भी रिंगटोन आपको लगानी है और बस हो गया आपका काम। अब बस आईफोन की सेटिंग्स में उस रिंगटोन को सेट कर दो। ये सिंपल प्रोसेस बहुत सारे आईफोन वालों को नहीं पता होगा, तो शेयर कर दो उनके साथ। और बिना पीसी के ये कैसे करना है नीचे कमेंट करोगे तो उस पर भी वीडियो आ जाएगी, फॉलो कर लो ना।